अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है अहमद एंड वेलकम टू माय चैनल अहमद गेमिंग। तो आज मैं करने फिर लगा हूँ फिर से सोलो वर्सेस स्क्वाड गेम। जैसा आपको पता है, इसमें मैं अकेला हूँगा और सामने 4 बंदे होंगे। तो देखते हैं क्या मैं इस गेम को जीत सकता हूँ कि नहीं जीत सकता। मैं उतरूँगा पीक पर। ये इस टूटे छत वाले घर पे, यहाँ पर देखता हूँ कौन सी गन मिलेगी और किस तरह मैं इस गेम को जीत पाऊँगा कि नहीं। P90 कोई ऊपर है तो नहीं। ये बंदा है। ओके, एक डाउन। अरे ये अब कैसे वो, रुक जा। P52 का एक लगा, ये भी डाउन। अरे वाह, जबरदस्त हेडशॉट के साथ तीसरा भी डाउन। इसके अलावा और कोई है कि नहीं है। एक किल मिल गया, दूसरा वो रहा मेरा, 2 किल मिल गए, तीसरा भी इधर ही कहीं होगा, मिल जाएगा। स्टार्टिंग में ही बहुत जबरदस्त वाले किल हो गए, 3 किल मिल गए मेरे। पैराशूट में इनको बेचारों को उतरने भी नहीं दिया, टाइम से ख़त्म कर दिया। अब चाहिए कोई वन टैप वाली गन। स्नाइपर एमो नहीं चाहिए। और कोई चीज़, P90 भी है। SKS MP5 या P90 जो रखता हूँ, क्योंकि इसने स्टार्टिंग में अच्छी गेम खेली, साथ दिया मेरा। लेकिन MP40 अगर मिल जाए तो मैंने इसको छोड़ देना है। 3 किल्स के बाद बंदे गायब, कोई सामने नहीं आ रहा, डर गए सब। इसका नेट गया। इसको मैंने लीडर बोर्ड पे सबसे ऊपर देखा था। अरे यार, इसकी गोली भी नहीं लग रही, मेरी भी नहीं लग रही। 66 लगा, चल खत्म। अरे वाह, वुड पैकर, अच्छा इंसान था ये, वुड पैकर दे गया। वो बंदा आ गया यहाँ पर, वो रहा। 74 का हेड लगा। सामने डेंजर जोन है, कुछ भी हो सकता है। वो जा रहा, हेडशॉट और खत्म। Dominating. 5 किल्स हो गए और वो बंदा सामने एक और आ रहा है। ये क्या, 18 का डैमेज। ये भी डाउन। अनस्टॉपेबल, पीछे बंदा है मेरे। ये भी हेडशॉट और खत्म। और बंदा, ये क्या 19 का ही, बहुत कम इसका है, शायद रेंज लॉन्ग में था वो। चलो खत्म तो हो गया।
ओके, साइलेंसर मिल गया, अच्छी चीज़। मुझे कोई भी मार सकता है जैसे मैंने कहा था। अरे ये क्या था? खत्म। क्या ही हेड था ये तो भाई साहब, क्या जबरदस्त हेड। के सामने एक और बंदा। इस हेडशॉट के लिए तो लाइक करना बनता है, इतना जबरदस्त हेडशॉट था ये। पहली गोली हेड के ऊपर इसको गई, उसको खुद नहीं पता हुआ क्या उसके साथ। ये भी डाउन। वो एक बंदा है वापस के चक्कर में है, छुप गया। सामने देखते हैं बंदे हैं। ये भी खत्म है, स्क्वाड पूरा खत्म कर दिया। इसको गोली क्यों नहीं लगी एक भी? अरे ये क्या चीज है? खत्म। एसवीडी नहीं लेनी। कहाँ पर है बंदा? हो रहा। अरे खत्म। अब मुझे वॉल चाहिए, वॉल नहीं है। उनको पता भी नहीं चलना कहाँ से आ रही है गोली, क्योंकि साइलेंसर लगा हुआ है। साइलेंसर। और ये अरे इसके पैन की ऐसी की तैसी। दोनों। ओए अरे अरे अरे, वो किधर वॉल लग गया, जाया हो गया। लेकिन ये मारा इसने कहाँ से था? यहाँ पर है। वो रहा। चल पहली फुर्सत में निकल लौड़े, पहली फुर्सत में निकल। कोई जरूरत नहीं हिंदुस्तान को तेरी, पहली फुर्सत में भोसड़ी के निकल। अगर इनका एक और बंदा, वो भी खत्म। मेरे पास ये वाली गन भी थी। यहाँ पीछे से कोई मारने के चक्कर में है, और वो भी वहाँ पे। अरे भाई देखते ही देखते 21 किल्स कर लिए मैंने, मुझे पता भी नहीं। ओके यहाँ पे कोई बंदा है वी जोन के साथ। हाँ नीचे ही है, बिल्कुल यहीं पर देखा। अरे भाई साहब, ओनली रेड। पूरी लाल मिर्च बना दी था इसको तो मैंने। इसने नहीं देखा मुझे, तो इसी बात का फायदा उठा के ये हेडशॉट। हेडशॉट तो नहीं लगा, लेकिन कोई बात नहीं। आखिरी 6 बंदे लाइव हैं। अरे वाह, सुपर मेड किट कितनी है? 8 सुपर मेड किट है मेरे पास। आखिरी 4 बंदे अलाइव हैं। 1v3। अरे वाह, इन्होंने हेल्थ पूरी नहीं की थी।
1v1। सिर्फ 5 गोलियां इसकी और 3 गोलियां इसकी, इसके अलावा साइड ही नहीं। देखता हूँ क्या मैं इतनी सी कम से अगर नहीं मार सका तो फिस्ट से मारूंगा। यहाँ से मैं ऑटो पिकअप में एमो को नो कर देता हूँ ताकि एमो ना है। अरे यार एक गोली है मेरे पास, वो भी खत्म। वो भी गई। अरे यार इसको अंदर फंसा के अब, अरे वाह यहाँ पे बहुत ही ज़बरदस्त बुया कर ली। उम्मीद है आपको भी ये गेम प्ले जो है पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल कर देना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।